हे गाइस, वेलकम माय न्यू मिनी व्लॉग। तो भाई मैंने कीबोर्ड और एक माउस मंगाया ईगो फॉक्स का, तो इनका रिव्यू करता हूँ मैं। अनबॉक्सिंग मैंने पहले कर दी थी, आपको दिखाने के लिए दोबारा कर रहा हूँ। तो माउस और कीबोर्ड ये आपके सामने है, और कीबोर्ड हमने खोल दिया तो इसमें स्टिकर, वारंटी कार्ड वगैरह, और सेम ही कंपनी का माउस है। दोनों काफ़ी बेटर हैं। और तो धीरे धीरे मैं अपना ऐसे सेटअप अपडेट करूँगा, मैं दिखाता रहूँगा। स्टडी टेबल हमें पूरी अच्छी करनी है, तो मैं पर डे व्लॉग डालने की कोशिश करूँगा। तो ये मैंने पहले कर दिए थे, दोबारा आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। फाइनली लास्ट में कुछ इस टाइप का रिजल्ट आया। धीरे धीरे अपडेट करता हूँ।